हाय गाइस, आज का वीडियो में हम आप लोगों को दिखाएंगे एक ऐसा टेक्नोलॉजी जो मुझे हंसी आ रही है ऐसी टेक्नोलॉजी के बारे में बोलने के लिए। तो दोस्तों, आप शायद दिख रहा हो ये रेनेगेड कमांडो ईएम मोटर्स से इसका इंजन भी टोटली ओपन कर दी। एक सेकेंड, ये नॉइस पैदा हो रहा है। तो दोस्तों, मेरे हाथ में ये साफ है, साफ चेसिस जो इंजन के साथ जुड़ा हुआ रहता है। पहली बार मैंने बहुत सारे बाइक पर काम किया, इस बाइक पर मैं पहली बार काम कर रहा हूँ, तो इसमें मुझे नॉलेज गैदर हो रहा है। तो देखा, ये चेसिस भी इधर से अलग होता है जो इंजन के साथ जुड़ा हुआ रहता है। ये चेसिस अगर नहीं खोलोगे तो इंजन कभी आप उतार नहीं सकोगे। ये आप लोगों को बोलने के लिए ये वाला वीडियो, जिसके पास ईएम मोटर से वो शायद इंजन डाउन करने की कोशिश करेगा, तो उसको शायद पता नहीं है। तो ये वीडियो देख के आप भी ये सब फ्रेम को ओपन करो। इधर से दोनों 6 नंबर के एलन की और इधर भी लॉन्ग एलन की, ठीक है। ये चारों ये 6 बोल्ट। तो दोस्तों, ये तो हो गया। और दोस्तों, इसके टेक्नोलॉजी के बारे में हम बताते हैं। SOHC ये सिंगल ओवरहेड कैम, इसमें डिकॉम्प रहता है, डिकॉम्प्रेशन लीवर। देखो, ये देखो दिख रहा है, ये देखो, ये जब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पर ये डिकॉम्प्रेशन रिलीज हो जाता है, ठीक है। ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पर ये रिलीज हो जाता है, देखो ये वाला डिकॉम्प्रेशन। और देखो इसका टैप जो रॉकर है सिंगल पर दोनों, ये देखो ये ऐसा ऐसा मूव करता है। यही है इसका खासियत। तो और एक खासियत जो ये वाला बोल्ट, ये जो टाइमिंग पैड है ना, टाइमिंग पैड को लोड और ऊपर की तरफ से इसको ज्वाइन करके रखता है। ये हैंगिंग कंडीशन पर रहता है, ठीक है। और इसका TDC मार्क है, ये मैग्नेट, ये जो लिंक दिख रहा है आपको, ये आपकी तरफ जाएगा। आप इसे खोलने से ये वाला की उड्रा की एरिया ये ऊपर की तरफ रहेगा। और कैम देखो, कैम शाफ्ट पर ध्यान से नज़र दो, ये L और ये R दोनों मार्क हुआ रहता है। मार्क शायद दिख रहा है, ये देखो, ये L मार्क और इस साइड पर R मार्क, और दोनों साइड पर ये साइड दिख रहा है, साइड LN मार्क स्पॉट। और देखो पोजीशन ऐसा रहेगा, ये कैम लोब्स का पोजीशन ऐसा रहेगा, आप देख लो। ये इनलेट कैम एग्जॉस्ट कैम की तरह दोनों लोब है, ऐसा रहेगा, ठीक है। नेचुरल जैसा रहता है, थोड़े भाग SOHC। तो फ्रेंड्स, मैं अब इसको ओपन करने वाला हूँ इंजन, क्योंकि थोड़ा सा गाइड पर नॉइज है। देखिए, इसको नहीं ओपन करेंगे तो इसको नहीं रिप्लेस करेंगे तो नॉइज के साथ ये इंजन कस्टमर के पास चला जाएगा। मेरे पास बहुत आशा लेके आया है इसको इंजन नॉइज सही कर दो, वायरिंग करने से। तो ये वाला छोटा सा वीडियो, आगे भी और भी वीडियो छोटा छोटा क्लिप के साथ आएगा। तो ये वाला वीडियो देख के और भी ये मेरे पास रहो। तो इतना ही, चलो।